Hello students, welcome to our YouTube channel. So today we will study Business Studies, Chapter 1, Nature and Purposes of Business. This is part 2 and today's topic is economic activity. So what is economic activity? So business itself is related to the economic activity. We know that because अगर हम economic activity जो कि होती है तो बिजनेस ही एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है एक तरह का. सो हम आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं. तो व्हाट इज इकोनॉमिक एक्टिविटी? फर्स्ट क्वेश्चन अराइज दैट व्हाट इज इकोनॉमिक एक्टिविटी. सो इकोनॉमिक एक्टिविटी आर द एक्टिविटी वेयर वी आर अर्निंग इन टर्म्स ऑफ मनी. अर्निंग इन टर्म्स ऑफ मनी मतलब कि इकोनॉमिक एक्टिविटी उस एक्टिविटी को हम कर रहे हैं, फिर उससे रिटर्न हमें मनी अमाउंट वैल्यू या हमें इन टर्म्स ऑफ मनी हमें कुछ मिल रहा है. ठीक है, इन टर्म्स ऑफ मनी हमें रिटर्न में मिल रहे हैं इन टर्म्स ऑफ मनी, अर्निंग इन टर्म्स ऑफ मनी. ठीक है, सो इट इज कैटेगराइज्ड एज 3. ओके, इट इज कैटेगराइज्ड एज 3: बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट. सो फर्स्ट विल सी बिजनेस. एंड बिजनेस इज इकोनॉमिक एक्टिविटी. इकोनॉमिक एक्टिविटी होती क्या है? जिससे हम कोई एक्टिविटी करें और हमें रिटर्न में हमें कोई अर्निंग मिले इन टर्म्स ऑफ मनी. और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है? आउट ऑफ टॉपिक. नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है? वैसे नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी इट इज़ अ पार्ट ऑफ बिजनेस स्टडी. तो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है? जिससे हमें कोई मनी नहीं मिल रही इन रिटर्न, वो हम अपने सेटिस्फेक्शन के लिए कर रहे हैं, वो नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है. तो इकोनॉमिक एक्टिविटी जिससे हमें अर्निंग मिल रही हो इन टर्म्स ऑफ मनी. सो इट इज़ कैटेगराइज्ड इन 3 कैटेगरी. सो फर्स्ट विल सी बिजनेस. सो इन बिजनेस वी विल गेट प्रॉफिट. प्रॉफिट इज एन अमाउंट. सो इन बिजनेस इफ यू अगर फॉर एग्जाम्पल अगर तुम कोई बिजनेस स्टार्ट करोगे तो इन रिटर्न तुम्हें प्रॉफिट तो मिलेगा. So business in terms of profit. Okay, and then second is profession. अब प्रोफेशन क्या? प्रोफेशन जैसे कि तुम बड़े होगे, तुम्हें CA बनना है या कुछ भी बनना है, जैसे कि तुम्हें डॉक्टर बनना है या इंजीनियर बनना है. सो डिग्री, नॉलेज एंड स्किल्स ये सब कुछ चाहिए. सो डिग्री के बिना आजकल डॉक्टर इंजीनियर होएगा नहीं. नॉलेज भी होनी चाहिए जब भी हम डिग्री कर पाएंगे, और स्किल्स अच्छी होनी चाहिए. सो प्रोफेशन में ये चाहिए. और ये हमें कहाँ से मिलती है? कॉलेज, डिग्री इंस्टीट्यूशंस जहाँ से हमें डिग्री मिलती है. ठीक है. सो नेक्स्ट आता है एम्प्लॉयमेंट. इट इज़ एन रिलेशनशिप बिटवीन एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉयर. मीन्स एम्प्लॉयर ही इज़ अ पर्सन हु गिव्स जॉब एंड एम्प्लॉय हु डू जॉब ऑफ एम्प्लॉयर. ठीक है, एम्प्लॉयर एक पर्सन होता है जो जॉब देता है, और एम्प्लॉय एक पर्सन होता है जो जॉब लेता है, उसमें काम करता है एम्प्लॉयर के लिए. एम्प्लॉय. ठीक है, ये दोनों सिमिलर है पर एम्प्लॉयर और एम्प्लॉयर अलग अलग है. ठीक है. तो हम नेक्स्ट अपनी स्लाइड में आते हैं फीचर्स ऑफ बिजनेस. व्हाट इज फीचर्स ऑफ बिजनेस? अब ये क्वेश्चन बहुत बार आता है इन एग्ज़ाम. सो इट इज़ अ मेन क्वेश्चन और ये बहुत इंपॉर्टेंट भी है. The features of business is an economic activity. We have discussed that, and it involves production of goods and services. So उसमें production of goods and services है ना, है बिजनेस में है. अगर नहीं है तो वो बिजनेस कैसे होएगा जब हम कोई प्रोडक्शन ही नहीं करेंगे. सो बिजनेस इंक्लूड द सेलिंग एंड एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. अब भाई हम गुड्स एंड सर्विसेज एक्सचेंज ही नहीं करेंगे, सेल ही नहीं करेंगे, तो हमें प्रॉफिट कहाँ से मिलेगा? है ना, अगर हम सेल करेंगे जब तो मिलेगा वो एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज. द रिवॉर्ड ऑफ बिजनेस इज प्रॉफिट. अब हमें बिजनेस करेंगे, हमें उसमें प्रॉफिट होएगा, मतलब कि अच्छा हमें रेवेन्यू मिलेगा, अच्छी हमें इनकम मिलेगी, तो वो प्रॉफिट ही तो होगी. तो द रिवॉर्ड ऑफ बिजनेस इज प्रॉफिट. ओके, सो टुडेज सेशन वी विल एंड हियर. So today's session is over now. So thank you to visiting our YouTube channel. So like this video and subscribe to our channel, and press the bell icon if you want more videos, because आगे बिजनेस स्टडीज़ की और वीडियो आएगी और वो बहुत इंपॉर्टेंट होएगी. सो प्लीज़ सब्सक्राइब टू आवर चैनल. थैंक यू.